राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, स्वागत है आप मन करके साहू ब्लॉक में। तो संगवारी हो, आज क्या बताऊँ आप मन ला। अभी जस्ट नहा के रेडी हुए हैं संगवारी हो, और अब तबीयत थोड़ा डाउन लगा थे, काबर की सर्दी और खांसी एक साथ हो गए है। और सर्दी खांसी होते तो आप मतलब पता है किसे लगते, आवाज़ बदले बदले लगा तो बेस ज़्यादा मारा था ये आवाज़ आज। भारी खतरा टाइप के है संगवारी हो। नीचे जस्ट नहाया है और ठंडा ठंडा मतलब थोड़ा गर्म ही पानी है तो नहाया। काबर ठंडा पानी नहाते तो सर्दी बढ़ जाती ऐसे मोला लगथे। काबर की गर्मी में जो सर्दी होथे ना वो अलग होथे, और जो ठंडा में सर्दी होथे ना वो अलग होथे। तब सर्दी और खांसी के साथ हो गए मोला। कभी कभी मन लगथे ना ऐसा ऐसा ठंडा ठंडा चीज़ खाओ, बासी बोरे खाओ ऐसे लगथे, लेकिन नहीं खा सकता ना, और बढ़ जाही तो गड़बड़ हो जाही। अभी थोड़ा राहत है तो ठीक है जहाँ तहाँ। तो चलो संगवारी हो, अभी मोला काम मिले एक ठो, काम ला पहले करते हैं। हमारे यहाँ देख सकते हो ये दे धनिया मेथी टमाटर सॉरी कुछ रह चल छोड़। तो संगवारी अभी हमला छत में जाके बोरी उतारे के मिले हैं काम, घर में हम आज ना तेखर वजह से। तो चलथन फिर सीधा छत के ऊपर, और फिर बोरी लुटसाना है। हाँ, पूरा ढाक देगा कारण फिर पीछे ये दे। तो ही लोग साना है संगवारी हो मोला। खर बाद फिर इसको ये देख सकता तिवरा है खर अंदर में, ये देखो ये सब लोग सा के मोड़ मार के मोला रखे लगी संगवारी हो। तो बने रहा लास्ट तक। तो संगवारी हो, अभी मैं उतार के आगे बोरी बोरा ला, और अभी मोला खाना है। खाना काबर की मोला ठंडा लगा थे, थोड़ा घाम में खड़े तबीयत डाउन लगथे ना, ठंडा ठंडा ज़्यादा लगथे ना। देख सकते हो आज के हाल थोड़ा अलग अलग लगा थी आप मन हिंदी सब बगरे बगरे। तो चला संगवारी हो, खाना वाना खा लेते खर बाद काहे ठंडा हुई तो मजा नहीं आई ना, और तबीयत खराब से ठंडा बात का। और थोड़ा लेट में खाए का आदत बन गई ना, 10 बजे 11 बजे 12 बजे तो खाते हैं, खर बाद मिलते हैं अपन से। ब्लॉग में स्वागत है आपका। ओह संगवारी हो, दिमाग के पूरा उड़ा उड़ा के घर में आए थे, कटवा है नहीं मकेला। कल बचे रही संगवारी हो थे, सॉरी ये पर रही से का ओ खेत के लाए रहे तो ये पर रही सब, और पिछले वाला जो पैरा रही से वो ये दे आ चुके हैं, घर घर चल चुके हैं। और जो अभी पैरा लाए हैं कल लाए हैं, परसों लाए, परसों हाँ परसों लाए वह रही संगवारी सामने वो हमन कल रात को कटवाए वाला। और गला के मारे तो मैं क्या बोला समझ नहीं आ रहा, तो हो गए पूरा उड़ा उड़ा के संगवारी हो घर में आते। तो पर्दा लगा रहे हो बहुत टाइम तक के, और ठंडा भी लगे धली से मोला। तो मैं अभी थोड़ा सा घाम में आया हूँ बैठे बस, लेकिन मन नहीं उमा जावे तो ज़्यादा ठंडा सॉरी उमा जावे तो गर्मी लगे धर लेते, और अंदर आगे ठंडा लगे धर लेते। अब आदमी करे तो करे कहाँ, बताओ आप मन कहाँ करे, काम करे सर्दी पूरा उड़ा उड़ा के आते संगवारी हो। हवा करी तो इसने कर करके ना पूरा सब जर ही हो। तेखर बाद थोड़ा राहत मिली, देख सकते हैं उड़ात है अभी भी उड़ात है। मम्मा पेड़ में है ना उती ये थोड़ा मोबाइल अच्छा नहीं है, फिर वजह से कैमरा है तो पूरा दिखती से कट्ठा पूरा उड़ा उड़ा के आते संगवारी हो। बड़ा दिक्कत है अगर निकलबे तो बहुत दिक्कत है। तूने डाला जो ऐसा दाना, खा के हो गया मैं मस्ताना। बड़ा तकलीफ ही है, दाढ़ी बाढ़ के साला करे लागे किसे लगा थे। सर्दी के मारे में कहीं जा नहीं सको तो, और मोर शब्द जो है ना वो एकदम बेस मारा था, एकदम 8 बेस की होगी, 12 बेस के होने वाला है लगभग। आज का ठीक नहीं तो 12 बेस की होगी ऐसे लग रहा है। खांसी भी थोड़ा आराम मिली संगवारी हो,
बहुत ज़्यादा बढ़ गए रही से आराम मिली से अभी वीडियो बनात रहे हो तो लिपसिंग कम खांसी ज़्यादा होत रही एकर वजह से थोड़ा सा बंद कर दो वीडियो बनाए एक आध दो दिन खांसी ठीक हो जी तो आवाज़ से मतलब नहीं रहे खांसी ठीक हो जी तो वीडियो बनी चलो संगवारी हो बने रहो अभी तो गर्मी बहुत ज़्यादा करत है और आदमी ज़्यादा टाइम तक काम नहीं कर सके बाहर में ऐसे तो घाम छाँव ऐसे होत रही तो काम कर सकते अगर पेड़ झाड़ के में नहीं रही वो मेरे काम नहीं कर सका आदमी है कम से कम 2 मिनट आराम चाहिए चाहिए वाला फिर काम लग जी फिर आराम चाहिए तो काम कर सकत है बाकी बहुत ज़्यादा घाम है बहुत ज़्यादा जब पानी गिरिस तो बहुत पानी गिरत रही से घाम करिस तो बहुत ज़्यादा घामे कर हर जगह पानी आप सूखे लग हिचकी हिचकी खाना खाने का बहुत जगह पानी भी सूखे लल्लिस संगवारी हो चलो फिर लास्ट तक बने रहो देखो वीडियो ला तुम्हारा थन मन के नहीं देखा मैं दुनिया में यार सगरी सेहत गंगल घूम के आ गए चुनी का कितना यार हवामान बाढ़ के बुझे मोर चुनी देख तो कट मोरो बाढ़ गए मोर हताओ तोले बड़े बड़े कटवाल करेगा खांसी और सर्दी तो जीवन बता रहा है संगवारी हो चलते हैं फिर आगे घूमने दो के लिए ठीक देख रहा दो ठीक गोली खाया होगा तो आज गुपचुप खा दे सर्दी अरे खवाई थे समोसा खा ले नहीं खाने जा रात में गुपचुप में कान पर नहीं वो खा भाई से नहीं गुपचुप ना हाथ देना 10 के खवा रहे 20 के खवाए कब बड़े और दिल कब वो बड़ा पैसा नहीं धर रिस्क का बड़े अब दिल तोड़ दे दिल तो देखना भाई ते हां तब तक तो कीमत देखना राग मिला चाहे मत मिला अनुराग तो मिलना जरूरी है जबरदस्त के नवा सेटिंग में टिकटॉक इसके न करना हाँ भाई अब मैं आ गया ना तीर में भाई देखा थका बोले हाँ संगवारी हो एक आदमी के साथ सूते सूते दिन बीतत है करना संगवारी शाम हो गए और ब्लॉग ला करा था ही मेरे कवर की रात को घूमने तो जाना नहीं है ना तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय जोहार जय छत्तीसगढ़ जय भारत।